Service in collaboration with the state health departments, in collaboration with the NCDC and the WHO. And basically it had two parts. The first part was reduction of population, and that was that is the part that is completed at the moment. And this the prevalence of this SARS-CoV-2 infection in containment zones in hotspot cities, and that is ongoing as we speak. Now, the data was collected, as I mentioned, we took it written. Informed consent and ethics clearance, and 3 to 5 mL of venous blood was taken, and then this sera was evaluated for the IgE antibodies by the ELISA test. And this ELISA test is also being made available to the states to carry out serosurvey in different groups of individuals within their states. Now, in this, the part one of the survey, which is complete, we had was a population-based serosurvey in which several districts were studied and divided into four groups. And in each group, whether it is zero prevalence by RT-PCR, or 0 to 5, or 5 to 10, or more than 10% per million cases in different districts were divided into four groups. And 15 districts were in each group, and 400 individuals were studied from each district. And then from each village or urban area, we selected 10 villages and 40 adults, and every household one adult was studied. So we actually studied about 83 districts in the country, and number of households that were visited were 28,595, and we were able to collect the blood samples and the data from 26,400 individuals. The results were that we found that about 0.73% of the population in these districts showed a prevalence of past exposure to SARS-CoV-2 infection. This means that the lockdown and the containment measures have been successful in keeping it low and preventing rapid spread of this disease over the last 3 months as we speak. However, it means that a large proportion of the population is still susceptible. And which were the individuals which were higher at risk? Risks was slightly higher in urban areas, 1.09 compared to 1. And it was higher in urban slums, nearly 1.89 times higher than rural areas. But the good news is that the infection fatality rate was very low. It was 0.08% as far as this 26,000 individuals was looking at the population. The infection in the containment zone was found to be high and variable, and this is still ongoing, and this data is still being looked at. So in conclusion, I would like to say, since a large proportion of our population is still vulnerable and susceptible to infection, we have to work on the non-pharmacological interventions, such as physical distancing, use of face mask, hand hygiene, cough etiquette, and urban slums are highly vulnerable for the spread of infection, and the local lockdown measures need to continue as advised by the Government of India, particularly in those containment areas, and they have been successful up till now in containing them. And the high-risk groups of our population, that is the elderly, people with chronic morbidities, pregnant women, children below the age of 10 years, they need to be particularly protected. And efforts to limit the scale and spread of the disease will have to be continued by strong implementation of containment strategies by all the states. And the states cannot, and I emphasize here, the states cannot lower their guard and need to keep on implementing effective surveillance and containment strategies preventing the spread of this disease. So I will stop here, and I'd request Professor Vinod Paul to give his wisdom. Thank you, Professor Bhargav.
You can have the last slide on, conclusion slide if possible. So aaj ek mahatvapurn information, suchna, data hum aapke samne prastut kar rahe hain aur ye ek bahut badi study hui hai, 24,000 lagbhag isme participant sammilit hain. Un zilon mein jaake samples ko collect kiya gaya, information collect ki gayi. और मेरा अंदाज़ा है कि ये शायद दुनिया का सबसे बड़ा सीरो एपिडेमियोलॉजिकल सर्वे है कोविड के परिप्रेक्ष्य में. तो इसका महत्व हमारे लिए सबसे पहले तो ये है कि इस तरह की नॉलेज, इस तरह की इन्फॉर्मेशन हमारे कोविड की रिस्पांस को, देश की जो स्ट्रेटजी है उसको ये फाइन ट्यून करती है. साइंस हमें कोविड को रिस्पॉन्ड करने के लिए, कोविड को जीतने के लिए जो हमें गाइड करता है वो हमारा, हमारी स्ट्रेटजी का एक केंद्र बिंदु है. और ये उसी श्रृंखला में एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्टडी आपके सामने प्रस्तुत की गई है. इससे जो उभर के आता है वो ये है, जैसे डॉक्टर भार्गव ने क्लियरली कहा कि इन ज़िलों में देखा जाए तो 1% से लेस पॉपुलेशन, 0.73 पॉपुलेशन में कोविड का प्रकोप अभी तक हुआ है. आपको ये भी एम्फेसाइज करना चाहूँगा कि ये जो रिजल्ट हम देख रहे हैं ये 30 अप्रैल के लगभग जो स्थिति है वो उसको दर्शाते हैं ये, क्योंकि ये स्टडी जो करी गई वो थर्ड वीक ऑफ मई में करी गई मोस्टली, और 15 दिन लगते हैं एंटीबॉडी को आने के लिए. तो जो स्थिति दिखाई दे रही है ब्रॉडली वो हम कह सकते हैं कि लगभग 5 हफ्ते लॉकडाउन के बाद की जो स्थिति है, 5-5.5 हफ्ते की, वो हम आज देख रहे हैं. तो कम से कम उस स्टेज पे देखें अगर, तो इसका जो प्रकोप है हमारे देश में इन ज़िलों में less than 1% पॉपुलेशन में आया है. इतने बड़े देश में इतने लेवल पे इस पैंडेमिक को देश ने रखा, ये अपने आप में एक बहुत इम्पॉर्टेंट अचीवमेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए. क्योंकि जिस तरह से ये वायरस फैलता है, जो वायरस की मंशा है वो बहुत फास्ट स्प्रेड होता है, और उसके बारे में जितना भी हम जानते हैं यही कह सकते हैं कि इस डेटा के बेस के ऊपर कि इसको इस लेवल तक सप्रेस रखा है, इस लेवल पर ये पेंडेमिक हमारे देश में अभी तक मौजूद है 30 अप्रैल की दृष्टि से, तो ये एक बहुत बड़ी बात है. इसके साथ ही जो दूसरी बहुत बड़ी बात उभर के आ रही है, और सिर्फ इस डेटा से नहीं आती, वो जो डेटा हेल्थ मिनिस्ट्री आपके साथ साझा करते हैं वो ये है कि मॉर्टेलिटी रेट जो है देश में इस पेंडेमिक की वजह से वो क्लियरली लो है. और ये खुशकिस्मती की भी बात है, और ये भी एक तसल्ली देता है कि अगर हम इस पेंडेमिक में लो मॉर्टेलिटी को रखते रखते निकल जाएंगे, बच जाएंगे, तो ये एक देश के लिए बड़ी अचीवमेंट होगी. और इनफैक्ट किसी भी महामारी में और भी कई गोल होते हैं, लेकिन सबसे सेंट्रल जो गोल होता है वो यही होता है कि जो लॉस ऑफ लाइफ है वो मिनिमम हो. तो इस स्टडी से ये भी दर्शाया गया है कि मॉर्टेलिटी लो है, और यही डेटा लव आपसे साझा करते रहते हैं कि हमारे देश का जो मॉर्टेलिटी रेट है, और इनफैक्ट ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि वो इम्प्रूव फर्दर हो रहा है. अगर आप कन्फर्म केसेस की मोर्टैलिटी का डेटा देखते हैं, जैसे 15 मई को 3.3% है, आज हम इसको कंसिस्टेंटली 2.8% देखते हैं. तो और वैसे भी जो प्रदेशों से जो खबर आती है उसको अगर डेटा को देखें तो कंसिस्टेंटली हम मोर्टैलिटी को नीचे रखने में सब इसमें सक्सेसफुल हुए हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है. ये तो इन्फॉर्मेशन जो हमारे सामने आ रही है. इसका दूसरा पहलू डॉक्टर भार्गव ने बड़े क्लियर तरीके से पहली लाइन में लिखा है, और वो ये है कि अगर हम इस स्टेज पे थे 30 अप्रैल को और अभी भी हम अर्ली स्टेज में हैं, तो हमारी पॉपुलेशन अभी भी ससेप्टेबल है. इसका मतलब कि ये वायरस जो देश में है मौजूद है, इसमें कोई डाउट नहीं है, इसको हमने कंटेन किया है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, लेकिन ये ससेप्टेबल पॉपुलेशन होने की वजह से ये ससेप्टेबल लोगों को हम सबको पकड़ेगा. तो दूसरा पहलू इसे उजागर ये होता है कि जो हम मेहनत कर रहे हैं कलेक्टिवली, सोशल डिस्टेंसिंग की बात है, मास्क पहनने की बात है, बुजुर्गों को बचाने की बात है, हाइजीन की बात है, और जो बीमार होते हैं उनकी अर्ली केयर सीकिंग और अप्रोप्रिएट एंड क्विक मैनेजमेंट, इफेक्टिव ट्रीटमेंट और टाइमली टेस्टिंग होना, वो सब जो है
उसका जो हमारा एफर्ट है वो कम होना तो एक बात है, उसको हमें बहुत गुना तक ऊपर लेके जाना होगा, क्योंकि आगे ये लड़ाई अभी चलेगी, महीनों तक चलेगी जैसे हमें दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी तक इसमें हम सक्सेसफुल हुए हैं बहुत हद तक, हैं प्रॉब्लम्स हैं कुछ एरियाज में जहाँ पे कि वायरस का स्प्रेड ज़्यादा हुआ, वो जोन्स हैं आप सब जानते हैं और उसको फेस किया जा रहा है। लेकिन हम सबके लिए एक मैसेज है इस स्टडी में, इस अध्ययन में, वो ये है कि अब लो हैं, बचे हुए हैं, हम सप्रेस करके दिखा चुके हैं, लेकिन आगे ये वायरस आ सकता है, हम ससेप्टिबल हैं, इसलिए हमें अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने देश के लिए वो स्टेप लेते रहना है जिनका कि बार बार जिक्र आप सबने भी आगे बढ़ाया है और इस मंच से भी आप सुनते गए हैं। और उस उपलक्ष्य में एक जिम्मेवारी सरकार की तरफ और आ जाती है, और वो है कि जो हमारे एफर्ट्स एट कंटेनमेंट है, जो एपिडेमियोलॉजिकल एक्टिविटी जो लॉन्च करी जाती है, डिजीज़ कंट्रोल के जो एफर्ट किए जाते हैं, और इसी तरह से जो हेल्थ सिस्टम को सशक्त करके तैयारी करते हैं कि देखभाल की जा सके अगर ज़रूरत पड़ती है अस्पताल में, तो हमें उसको भी और भी सशक्त करना है। जो ट्रेस करना है, इवैल्यूएट करना है, टेस्ट करना है, आइसोलेट करना है, क्वारंटाइन, ये जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं डिजीज़ कंट्रोल के, उनको हमें पकड़ के आगे लेके जाना है। और इसी उम्मीद के साथ हम आगे बढ़ेंगे सब, और इस स्टडी ने हमारा रास्ता सशक्त किया है, हमें हौसला भी दिया है, हमें कॉन्फिडेंस भी दिया है, और इसके बेस के ऊपर जो आगे स्टेप होने चाहिए वो लिए जाएंगे, उनका कार्यान्वित किया जाएगा। लेकिन हम सबके लिए दो मैसेज आए हैं।